एक औरत की तरफ नजदीक से गोली चलाई गई जो सीधा उसके दिल की ओर जा रही थी, लेकिन कुछ महीनों पहले उसने ब्रेस्ट इम्प्लांट करवाया था। जब गोली उसके शरीर से टकराई तो पहले इम्प्लांट से टकराई, जिसने गोली की कुछ ऊर्जा सोख ली और उसका दिशा थोड़ा बदल गया। गोली उसके दिल तक नहीं पहुंची बल्कि पसली में जाकर फंस गई। औरत को तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने इम्प्लांट निकाला और यह देखकर हैरान रह गए कि उसी इम्प्लांट ने उसकी जान बचा ली थी। वहीं एक आदमी की छाती में भी गोली लगी थी, जिसे डॉक्टरों ने इसलिए नहीं निकाला क्योंकि वो उसके दिल और फेफड़ों के बहुत करीब थी। उसने उसी गोली के साथ जिंदगी बिताई, शादी की, परिवार बसाया और दशकों तक बिना किसी दर्द के जिया। लेकिन जब वो 85 साल का हुआ और एक कार हादसे के बाद ठीक हो रहा था, तब एक दिन जोर की खांसी के साथ वही गोली उसके शरीर से खुद बाहर आ गई।